मेरा नाम डॉक्टर संजीव बग्गा है और आज मैं आपको खांसी या कफ़ के बारे में अ, थोड़ा सा विस्तार से बताऊंगा, क्योंकि ये एक आम रोग है या तकलीफ़ है और इसको हम अक्सर ध्यान नहीं देते हैं। और इसके क्या मतलब हो सकते हैं, ये बीमारी क्या कर सकती है, इसके विषय में थोड़ा सा बताऊंगा। तो सबसे पहले खांसी जो है वो, इसे हम तीन भाग में विभाजित कर सकते हैं। एक तो वो जो कि 3 हफ्ते या उससे कम की खांसी है, उसे हम एक्यूट कॉफ कहते हैं। और उसके बाद जो खांसी 8 हफ्ते से अधिक हो उसे हम क्रॉनिक कहते हैं। और तीसरी तरह की खांसी है जिसे हम सब एक्यूट कहते हैं। ये बीमारी संक्रामक होती है अक्सर, पोस्ट इन्फेक्शस कॉफ जिसे हम कहते हैं अंग्रेज़ी में, और 3 से 8 हफ्ते तक अक्सर ये रहती है। जो एक्यूट कॉफ़ या खांसी है, उसका सबसे कॉमन जो कारण है वह है वायरल टाइप का इन्फेक्शन होना। और दमा जो है एक बीमारी है जिसमें कि अक्सर खांसी रात के समय में पाई जाती है। अगर खांसी के साथ बलगम निकलता है तो ये क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव लंग डिजीज़ की वजह से हो सकती है। और जो बहुत ज़्यादा कॉमन कारण नहीं है उनमें हार्ट फेलियर और एलर्जिक राइनाइटिस भी आते हैं। अम, तो जो मैंने बताया कि जो एक्यूट तरह की खांसी है वो 3 हफ्ते से कम जो है वो रहती है, और अक्सर जो है 3 हफ्ते के बाद ना 90% लोगों में ठीक हो जाती है। और अक्सर ये जो है ये वायरल टाइप का इन्फेक्शन होता है। और जो क्रॉनिक खांसी है उसकी या तो वजह या वो ख़राब हो जाती है 3 वजह से। एक तो ये है कि किसी को दमा रहता है, दूसरा ये कि एसिड रिफ्लक्स रहता है, और तीसरा ये है कि पोस्ट नेज़ल ड्रिप रहता है। पोस्ट नेज़ल ड्रिप किस चीज़ को कहते हैं, जबकि नाक से या साइनस से गले के पिछले भाग में म्यूकस का स्त्राव के बहने को हम पोस्ट नेज़ल ड्रिप कहते हैं। और दिल्ली में या फिर हिंदुस्तान में किसी भी जगह पे आजकल इतना ज़्यादा हवा में पोल्यूशन है कि अक्सर जो लोगों को अस्थमा या दमा की शिकायत और उसके अलावा कई तरह के रोग जो हैं सांस के साथ जुड़े हुए वो लग जाते हैं। तो उसकी वजह से बार बार, क्योंकि हमारे को स्मोक और हम ये सब चीज़ें सांस में लेते हैं, तो इससे भी जो है खांसी काफ़ी दिन तक हो सकती है। तो जो एस्थमा जिसको दमा जिसे हम कहते हैं, तो इसकी अगर जो डायग्नोसिस है उसका बड़ा सीधा सा तरीका है। अगर घरघराहट के साथ, जिसे हम वीजी अंग्रेज़ी में कहते हैं, घर घर करते हुए सांस लेना, जैसे कि सीटी सी आवाज़, सीटी बजाने की आवाज़ सी आती है अगर आप किसी व्यक्ति के पास जिसे कि दमा है उसके पास खड़े हों तो। अ, मैंने बताया कि हार्ट बर्न से या गैस्ट्रो एसोफेजियल रिफ्लक्स से भी खांसी हो सकती है, और इसमें सीने या पेट में तेज़ जलन का महसूस होना होता है। इसके अलावा मैं ये दो और बीमारियों के विषय में कहना चाहूँगा जो कि खांसी का कारण बन सकते हैं। एक तो टीबी का जो बीमारी है, टीबी की जो बीमारी है वो अक्सर हिंदुस्तान में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। और दूसरा है लंग कैंसर ना। अगर ये दोनों रोगों के विषय में सोचा जाए तो अक्सर वो लोग जो कि बीड़ी सिगरेट पीते हैं और इनके अंदर जो सिम्टम्स हैं, जो लक्षण होते हैं, एक तो ये है कि अगर वज़न गिर रहा है और उसका कोई कारण नहीं है, कोई इंसान अपना वज़न गिराने की कोशिश नहीं कर रहा और उसका वज़न गिरना शुरू हो जाता है, तो वज़न का गिरना जो है वो घबराहट की बात है, इसके विषय में सोचना चाहिए। उसके अलावा बुखार का रहना, बहुत तेज़ बुखार नहीं, हल्का बुखार रहना, और तीसरा रात के समय में पसीना आना। और ख़ास तौर पे उन लोगों को जो कि या तो बीड़ी सिगरेट पीते हैं या फिर जिन लोगों को संक्रामक रोग टीबी का जो है वो दूसरों के से होता है, और अगर घर में या किसी पड़ोस में किसी को टीबी है तो ऐसा होने का चांस रहता है। तो इसका हम निदान और इलाज कैसे करते हैं, तो पहली बात तो ये है कि अगर तो 3 हफ्ते के अंदर खांसी ठीक हो जाती है तो मतलब ये एक्यूट तरह की खांसी है। लेकिन जो खांसी 3 से 8 हफ्ते तक रहती है उसे हमने बताया सब एक्यूट कहते हैं। और जो 8 हफ्ते से ज़्यादा खांसी रहे तो उसके विषय में आपको चिंता करनी पड़ेगी, आपको सोचना पड़ेगा कि ये कुछ और भी हो सकता है।
तो इसमें अक्सर जो डॉक्टर लोग हैं वो एक्सरे के लिए कहते हैं और कैट स्कैन भी करवाने की बात कर सकते हैं। और जो इसका इलाज है, अगर मान लीजिए एक साधारण सी खांसी है, नाक का बहना है पीछे, जो म्यूकस का स्त्राव है, तो उसके लिए हम एंटीहिस्टामिनिक्स देते हैं। और अगर दमे की शिकायत है तो हमारे पास दो तरह की दवाइयाँ हैं जिसे हम बीटा एगोनिस्ट कहते हैं और जो स्टेरॉइड्स हैं। और अगर गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स है तो प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स कहते हैं। तो मैं किसी खास दवाई का नाम नहीं लेना चाहता और ना ही इसको मैं आपको ये कहूँगा कि आप दवाइयाँ ये खाएं या वो खाएं। और जहाँ तक सवाल है कि अगर 3 हफ्ते के अंदर अंदर का खांसी की तकलीफ़ है और ख़ास तौर पे जब ये वायरल इन्फेक्शन होती है, तो इसमें कोई किसी तरह की दवा की ज़रूरत नहीं होती है। हम इसे सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट ही करते हैं। वो मैं आपको अभी समझा दूंगा सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट का क्या मतलब, यानी कि हम जो तकलीफ़ है उसका हम इलाज कर रहे हैं। तो कभी कभी डॉक्टर जो हैं वो एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब करते हैं। और अगर कभी आप ऐसा सोचें कि आपने खुद दवाई लेनी है, तो एजिथ्रोमाइसिन 500 मिलीग्राम पहले दिन और उसके बाद 250 मिलीग्राम रोज़ की दूसरे दिन से 5वें दिन तक लेनी चाहिए। अब ये दूसरी मैंने आपको बात बताई कि जो क्रॉनिक कॉफ होता है, यानी कि 8 हफ्ते से ज़्यादा की जो खांसी है, ये टीबी और लंग कैंसर दो खास बीमारियां हैं जिनकी वजह से हो सकती है। अब जो टीबी की बीमारी है ये बिल्कुल ठीक हो सकती है अगर इसका हम लोग निदान जल्दी से करें और इसका इलाज करें। और जो लंग कैंसर का जहाँ तक सवाल है, तो मैंने आपको बताया कि खांसी, बुखार आना, बलगम में खून आना, ये जो है इसके सिम्टम्स हैं और इसके लिए फिर कैट स्कैन तक करवाना पड़ सकता है। और मैंने आपको अभी बताया कि जो सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट की मैंने बात करी, तो ओवर द काउंटर यानी कि आपको कोई डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन नहीं चाहिए हो सकती है, ऐसी दवाइयाँ बहुत सारी मिलती हैं। आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी हैं और दूसरी दवाइयाँ भी हैं जो कि खांसी के लिए बनी हुई हैं, तो आपको वो बाज़ार में मिलेंगी। लेकिन अगर आप वो सब ना करना चाहें तो पानी अगर बहुत ज़्यादा गर्म पानी करके उसको पिएं, सिप लेके धीरे धीरे से उसको पानी को पिएं। गर्म चाय पिएं, उसमें थोड़ा सा नींबू डाल के और उसमें थोड़ी सी शहद डाल के। और अगर मान लीजिए रात भर आपको खांसी चल रही है और आपको सोने की तकलीफ़ हो रही है, तो आप ये भी कर सकती हैं कि चाय में थोड़ी सी ब्रांडी या विस्की डाल के और उसमें थोड़ा सा शहद डालिए, तो उससे भी आपको रिलीफ मिलेगा। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि जो एंटीहिस्टामिनिक्स होते हैं, उस तरह के कफ सिरप भी आते हैं और उस तरह के कफ सिरप भी आते हैं जिसमें कोडीन मिला होता है। तो जो कोडीन वाली जो दवाई है खांसी की, वो बहुत जल्दी रिलीफ देती है, लेकिन उसके वजह से अक्सर लोगों को कॉन्स्टिपेशन हो जाती है। और तीसरी दवाई जो ये हम इसमें डालते हैं, जो कफ सिरप होता है, उसमें ब्रोमहेक्सिन के नाम से होती है, जो कि म्यूकोलिटिक मानी जाती है, यानी कि वो जो म्यूकस होता है उसको ब्रेक डाउन करने में और खांसी को और छाती को क्लियर करने के लिए इस्तेमाल होती है। और मैंने आपको बताया कि एंटीबायोटिक्स जो होती हैं उसको हम नहीं प्रेफर करते। मरीज़ अगर 3 हफ्ते से कम की खांसी वाला है तो उसको एंटीबायोटिक नहीं दिए जाते, लेकिन अक्सर ये रिवाज बना हुआ है कि डॉक्टर भी और मरीज़ खुद भी एंटीबायोटिक्स लेने शुरू कर देते हैं और उससे क्या होता है कि आगे जब ज़रूरत पड़ती है तो रेजिस्टेंस बन जाता है। तो अपने आप को गर्म रखिए, अपना अगर खांसी हो रही है तो अपने फेस को, अपने चेहरे को कवर कीजिए ताकि दूसरों को ये बीमारी ना हो। और अगर आपको खांसी के साथ बलगम आ रहा है या 3 हफ्ते से ज़्यादा की खांसी है, तो प्रॉपर उसका इलाज करवाने के लिए अपने डॉक्टर के पास जाइए, क्वालिफाइड डॉक्टर के पास, और उसका इलाज करवाइए। और अक्सर इस तरह की सिचुएशन में ईएसआर और कंप्लीट ब्लड काउंट, जिसमें कि डब्ल्यूबीसी काउंट जिसे कहते हैं, वो चेक किया जाता है, एक्सरे टेस्ट किया जाता है, कैट स्कैन तक कराया जा सकता है। और एस्थमा के लिए मैंने बताया कि वीजिंग या घरघराहट सी आवाज़ होना, या फिर जैसे सीटी बजती है वैसे सांस लेते हुए आवाज़ होना, और स्पायरोमीट्री करी जाती है और टीबी टेस्टिंग करी जाती है। उसके अलावा एक्सरे कराया जा सकता है टीबी को डायग्नोस करने के लिए। तो ये मैंने आपको संक्षिप्त में खांसी के विषय में